हरे भरे जंगल में एक प्यारी सी चिड़िया रहती थी जिसका नाम था राणो। राणो बहुत खुश मिजाज और मेहनती थी। वो हर सुबह सूरज उगने से पहले उठती, नहाती, गुनगुनाती और फिर दाने चुगने निकल जाती। उसका छोटा सा घोंसला एक पुराने पेड़ की टहनी पर था। एक दिन तेज आंधी और बारिश आई। राणो ने जितना घोंसले को बचाने की कोशिश की वो उतना ही उड़ता गया। जब तूफान रुका तो उसका घोंसला टूट चुका था। राणो दुखी होकर एक पत्थर पर बैठ गई और धीरे से बोली, अब मैं कहाँ जाऊं, कहाँ रहूंगी। राणो उड़ती रही, हर पेड़ की डाल देखती, लेकिन कहीं जगह नहीं मिल रही थी। कुछ घोंसले पहले से भरे थे, कुछ पेड़ बहुत ऊंचे थे और कुछ पर बंदर उछल कूद कर रहे थे। थक हार कर राणो एक पुराने सेब के बाग में जा पहुंची। वहां एक पेड़ के नीचे उसे एक बड़ा लाल सेब पड़ा मिला। वो थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा था और किसी जानवर ने उसका आधा हिस्सा खा लिया था। राणो पास गई और देखा कि सेब अंदर से थोड़ा खोखला हो गया था। वो अंदर झांकी और मुस्कुरा उठी। ये तो मेरे रहने के लिए एकदम सही है, राणो ने कहा। राणो ने सेब को धीरे धीरे साफ किया, सूखे पत्तों और तिनकों से उसमें बिछौना बनाया और एक छोटा सा छेद करके दरवाजा बना लिया। अब उसका नया घर बन चुका था, एक सेब का घर। हर सुबह राणो उसमें से झांकती और हंसकर बोलती, अब मेरा घर सबसे अनोखा है, मीठा भी और मजबूत भी। जंगल के बाकी जानवर जब राणो का सेब वाला घर देखने आए तो सब हैरान रह गए। गिलहरी बोली, राणो, ये तो कमाल है। खरगोश ने पूछा, क्या इसमें से सेब की खुशबू आती है? राणो ने हंसकर कहा, हाँ, और जब मैं उदास होती हूँ तो थोड़ा सा सेब खा भी लेती हूँ। धीरे धीरे राणो का सेब वाला घर जंगल में मशहूर हो गया। सब जानवर उससे प्रेरणा लेने लगे कि मुश्किल वक्त में भी हिम्मत और समझदारी से नया रास्ता ढूंढा जा सकता है। अब राणो अकेली नहीं थी। उसका घर उसके लिए खुशियों की छत और नए दोस्तों की वजह बन चुका था। हर रात राणो अपने मीठे सेब के घर में बैठकर तारों को देखती और गुनगुनाती, जगह छिनी तो क्या हुआ, नई राह खुद बनाई। टूटा था घोंसला मेरा, सेब ने झोपड़ी सजाई। सीख, मुश्किलें जब आईं तो रो नहीं, कुछ नया सोचो, कुछ नया बनाओ, जैसे राणो ने बनाया सेब का घर। हरे भरे जंगल में एक प्यारी सी चिड़िया रहती थी जिसका नाम था राणो। राणो बहुत खुश मिजाज और मेहनती थी। वो हर सुबह सूरज उगने से पहले उठती, नहाती, गुनगुनाती और फिर दाने चुगने निकल जाती। उसका छोटा सा घोंसला एक पुराने पेड़ की टहनी पर था। एक दिन तेज आंधी और बारिश आई। राणो ने जितना घोंसले को बचाने की कोशिश की वो उतना ही उड़ता गया। जब तूफान रुका तो उसका घोंसला टूट चुका था। राणो दुखी होकर एक पत्थर पर बैठ गई और धीरे से बोली, अब मैं कहाँ जाऊं, कहाँ रहूंगी। राणो उड़ती रही, हर पेड़ की डाल देखती, लेकिन कहीं जगह नहीं मिल रही थी। कुछ घोंसले पहले से भरे थे, कुछ पेड़ बहुत ऊंचे थे और कुछ पर बंदर उछल कूद कर रहे थे। थक हार कर राणो एक पुराने सेब के बाग में जा पहुंची। वहां एक पेड़ के नीचे उसे एक बड़ा लाल सेब पड़ा मिला। वो थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा था और किसी जानवर ने उसका आधा हिस्सा खा लिया था। राणो पास गई और देखा कि सेब अंदर से थोड़ा खोखला हो गया था। वो अंदर झांकी और मुस्कुरा उठी। ये तो मेरे रहने के लिए एकदम सही है, राणो ने कहा। राणो ने सेब को धीरे धीरे साफ किया, सूखे पत्तों और तिनकों से उसमें बिछौना बनाया और एक छोटा सा छेद करके दरवाजा बना लिया। अब उसका नया घर बन चुका था, एक सेब का घर। हर सुबह राणो उसमें से झांकती और हंसकर बोलती, अब मेरा घर सबसे अनोखा है, मीठा भी और मजबूत भी। जंगल के बाकी जानवर जब राणो का सेब वाला घर देखने आए तो सब हैरान रह गए। गिलहरी बोली, राणो, ये तो कमाल है। खरगोश ने पूछा, क्या इसमें से सेब की खुशबू आती है? राणो ने हंसकर कहा, हाँ, और जब मैं उदास होती हूँ तो थोड़ा सा सेब खा भी लेती हूँ। धीरे धीरे राणो का सेब वाला घर जंगल में मशहूर हो गया। सब जानवर उससे प्रेरणा लेने लगे कि मुश्किल वक्त में भी हिम्मत और समझदारी से नया रास्ता ढूंढा जा सकता है। अब राणो अकेली नहीं थी। उसका घर उसके लिए खुशियों की छत और नए दोस्तों की वजह बन चुका था। हर रात राणो अपने मीठे सेब के घर में बैठकर तारों को देखती और गुनगुनाती, जगह छिनी तो क्या हुआ, नई राह खुद बनाई। टूटा था घोंसला मेरा, सेब ने झोपड़ी सजाई। सीख,
मुश्किलें जब आईं तो रो नहीं, कुछ नया सोचो, कुछ नया बनाओ, जैसे राणो ने बनाया सेब का घर। एक हरी भरी घाटी में राणो नाम की एक नन्ही सी चिड़िया रहती थी। उसका सपना था एक ऐसा बाग बनाना जहां हर तरह के मीठे फल हों, जो सबके लिए हो, अमीर गरीब छोटा बड़ा सब खा सके। जंगल के पक्षी उस पर हंसते, तू अकेले क्या कर पाएगी, लेकिन राणो ने हार नहीं मानी। वह पहाड़ों से बीज लाती, उन्हें बोती, पानी देती, धूप से बचाती। एक साल तो इतनी गर्मी पड़ी कि पेड़ सूखने लगे, पर राणो हर दिन नदी से अपनी चोंच में पानी लाती और पेड़ों को बचाती। कई साल की मेहनत के बाद उसका सपना साकार हुआ। बाग खिल उठा, आम, सेब, अनार सब कुछ था वहां। अब जो उसका मजाक उड़ाते थे वही राणो की तारीफ करते थे। राणो ने कहा, ये बाग हम सबका है, जो प्यार करे, मेहनत करे, वही इसका फल खाए। आज वह सिर्फ बाग की मालिक नहीं, सबकी गुरु है। शिक्षा, छोटा सपना भी बड़ा बन सकता है अगर दिल बड़ा हो और इरादा पक्का। हरे भरे बाग में राणो चिड़िया अपने 3 बच्चों चिंकू, मिंकू और पिंकी के साथ रहती थी। हर दिन वह मीठे गानों से उन्हें जगाती, चोंच से दाना खिलाती और कहानियां सुनाकर सुलाती थी। राणो के लिए उसका छोटा सा घोंसला ही पूरी दुनिया था। वो हमेशा कहती, मेरे तीनों बच्चे ही मेरी जान हैं, इनकी मुस्कान ही मेरी सबसे बड़ी दौलत है। एक दिन राणो अपने बच्चों के लिए फल और दाना लेने निकली, लेकिन जैसे ही वह वापस आई, उसके पैरों तले जमीन खिसक गई। उसका घोंसला टूटा हुआ था, चारों तरफ खून के छींटे थे और एक लोमड़ी कालिया उसके एक बच्चे मिंकू को मुंह में दबाकर ले जा रहा था। राणो जोर से चीखी, नहीं, मेरा बच्चा। उसकी आंखों से आंसू बहने लगे और वो कांपते हुए जमीन पर गिर गई। राणो शोक में डूब चुकी थी। चिंकू और पिंकी उसे देख देख कर डर जाते थे। माँ अब हंसती नहीं थी, कहानियां उन्हें सुनाती थी। वो बस एक तक जंगल की ओर देखती रहती, जैसे किसी चीज का इंतजार कर रही हो। एक रात वो चुपचाप उठी, अपने पुराने घोंसले के नीचे छिपा कर रखा लोहे का चाकू निकाला, जिसे वह जंगल से लाई थी जब इंसानों का सामान गिरा था। उसने खुद से वादा किया, अब मैं सिर्फ माँ नहीं, बदले की आग हूँ। फिर उसने जंगल के सबसे चालाक उल्लू से मदद मांगी। उल्लू ने लोमड़ी का ठिकाना बताया, नारंगी के पेड़ों के पीछे की गुफा। राणो ने 2 दिनों तक उस जगह की निगरानी की, और जब एक सुबह कालिया अकेला और निश्चिंत घूम रहा था, उस दिन आसमान में एक अलग ही शांति थी। कालिया पेड़ के नीचे आराम कर रहा था। तभी चिची चिची तेज चोंचों की आवाज और हवा में उड़े पंखों के बीच राणो ने छलांग लगाई। चाकू उसके पंजे में था, आंखों में आग थी। कालिया संभल नहीं पाया। राणो ने उसके चेहरे पर हमला किया। उसके मुंह से मिंकू की पहचान का छोटा हार नीचे गिरा। राणो की चीख गूंजी, ये मेरे बच्चे का था, तूने मेरी जान ली, अब मैं तुझसे सब कुछ छीन लूंगी। भीषण लड़ाई के बाद राणो ने कालिया को घायल कर दिया। कालिया भागते हुए गिरा और पेड़ की जड़ों में फंस गया। जंगल के बाकी पक्षी भी आ गए, सबने मिलकर उसे भगा दिया। राणो अपने 3 बच्चों की तस्वीर के सामने बैठी थी। एक तरफ 2 जिंदा बच्चे, दूसरी तरफ एक छोटे से फूलों से सजे पत्थर पर मिंकू का नाम। राणो बोली, माँ हारती नहीं, लेकिन जब माँ का दिल टूटता है तो तूफान उठता है। बहुत समय पहले एक सुंदर और हरी भरी घाटी में राणो नाम की एक प्यारी सी चिड़िया रहती थी। राणो का रंग चमकदार पीला था और उसकी आंखें हमेशा चमकती रहती थीं। वह नन्ही जरूर थी, लेकिन उसके दिल में एक बड़ा सपना था। वह एक ऐसा बाग बनाना चाहती थी जिसमें हर तरह के मीठे और रसीले फल उगे और जहां हर कोई आकर खा सके, चाहे वह छोटा हो या बड़ा, गरीब हो या अमीर। राणो बचपन से ही पेड़ पौधों से बहुत प्यार करती थी। जब वह छोटी थी तब उसकी माँ उसे कहानियां सुनाया करती थी कि कैसे एक बार एक चिड़िया ने पूरे जंगल को हरा भरा बना दिया था। राणो के मन में वही बीज बचपन में पड़ गया था, लेकिन जंगल के कुछ पक्षी उस पर हंसते थे। एक छोटी सी चिड़िया क्या बाग बनाएगी? हल उगाना आसान नहीं होता,
बहुत मेहनत लगती है। तू तो बस गाना गा और उड़ जा। लेकिन राणो किसी की बातों पर ध्यान नहीं देती। उसने ठान लिया था कि वह बाग बनाएगी। एक दिन वह उड़कर दूर के पहाड़ों से आम का बीज लाई और उसे जमीन में बो दिया। उसने हर दिन उस बीज को पानी दिया, उससे बातें की, और जब वह छोटा पौधा बना तो उसे धूप से बचाया। धीरे धीरे वह पौधा बढ़ने लगा। राणो ने फिर अमरूद, सेब, केला, अनार और पपीते के बीज भी बो दिए। बाग धीरे धीरे बनता गया। हर पेड़ उसके लिए एक साथी बन गया। वह दिन भर उनकी देखभाल करती और रात को पेड़ों की शाखाओं पर बैठकर उन्हें मीठे गीत सुनाती। लेकिन सब कुछ आसान नहीं था। एक साल बहुत तेज गर्मी पड़ी, पानी की कमी हो गई, कई पेड़ सूखने लगे। राणो ने हार नहीं मानी। वह हर दिन दूर की नदी से छोटी चोंच में पानी लाकर पेड़ों की जड़ों में डालती। उसकी चोंच में बस 2-3 बूंदें ही आती, लेकिन वह दिन में सैकड़ों बार उड़ती। उसका शरीर थककर चूर हो जाता, पर उसका सपना उसे उड़ाता रहता। जब रात होती, वह थकी हुई लेकिन मुस्कुराती हुई पेड़ों से कहती, थोड़ा और सब्र करो दोस्तों, हमारा बाग जरूर खिलेगा। उसकी मेहनत रंग लाई। बरसात आई और बाग में हरियाली लौट आई। कुछ साल बाद राणो का बाग सचमुच स्वर्ग बन गया। आमों की मीठी खुशबू, सेब की लालिमा, अनार के दानों की चमक, हर चीज मोहक थी। तितलियां, मधुमक्खियां और पक्षी उस बाग में आकर झूमते। राणो ने बाग को सबके लिए खोल दिया। राणो कहती, यह बाग किसी एक का नहीं है, यह बाग हम सबका है। जो मेहनत करे, जो प्यार करे, वो इसका फल खाए। अब तक जो राणो का मजाक उड़ाते थे वे भी दंग रह गए। जग्गू कौआ शर्मिंदा होकर बोला, राणो, तूने तो कर दिखाया। हम तो तुझे रोकते रहे, लेकिन तूने कभी हार नहीं मानी। राणो ने अकेले बाग नहीं चलाया। अब वह बाकी पक्षियों को भी सिखाने लगी, कैसे बीज बोना है, कैसे पानी देना है, कैसे धूप से पौधे को बचाना है। जंगल के कोने कोने में राणो की तरह और भी छोटे बाग बनने लगे। राणो अब सिर्फ बाग की मालकिन नहीं, एक शिक्षक बन गई थी। हर साल वह एक फल महोत्सव रखती, जहां हर जानवर और पक्षी बाग में आता, फल खाता और गीत गाता। उसका बाग आज भी हरा भरा है, सिर्फ इसलिए नहीं कि वहां पेड़ हैं, बल्कि इसलिए कि वहां एक चिड़िया का सपना, उसकी मेहनत और उसका प्यार बसा है। शिक्षा, कोई भी सपना छोटा नहीं होता और कोई भी छोटा सपना देखने वाला छोटा नहीं होता। सच्चे मन से मेहनत की जाए तो एक छोटी चिड़िया भी पूरा जंगल खिला सकती है।